बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं फैसल मसूद हूँ और आपको एसएम के ग्राफिक्स यूट्यूब चैनल में वेलकम करता हूँ। आज मैं आपके लिए एक अनबॉक्सिंग वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें हम एडिफायर R1280 DBS की अनबॉक्सिंग करेंगे। एडिफायर R1280 एक 2.0 बुकशेल्फ स्पीकर है। ये अमेज़ॉन पर सबसे ज़्यादा सेल होने वाले स्पीकर्स में से है और इसको अमेज़ॉन चॉइस का टैग भी मिल चुका है। हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और साथ ही साथ हम इसकी ऑडियो क्वालिटी को भी टेस्ट करेंगे। तो चलिए हम अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। जी, तो आप ये देख रहे हैं कि हमारे पास एडिफायर R1280 DBS का कार्टन हमारे सामने मौजूद है और इसके ऊपर हमारे सामने यहाँ पे एडिफायर का नाम लिखा हुआ है, उसके नीचे मॉडल नंबर लिखा हुआ है। ये ब्राउन और ब्लैक कलर में अवेलेबल है और ये हमारा ब्राउन कलर है। हम देख रहे हैं चारों तरफ से ये कार्टन कैसा नज़र आ रहा है। इसके बाद हम इस कार्टन को खोलते हैं एक ब्लेड से और बहुत एहतियात से हम इसको ओपन कर लेते हैं। हमारा ये बाहर वाला कार्टन है और उस कार्टन के अंदर हमारा इसका जो ओरिजिनल बॉक्स है वो मौजूद है। हम उस बॉक्स को अंदर से निकाल लेते हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि ये बॉक्स आपके सामने है और इस बॉक्स के ऊपर आपको मुख्तलिफ़ किस्म की स्पेसिफ़िकेशंस बताई जा रही हैं और इसकी पिक्चर दिखा रहे हैं। सबसे पहले आपको एडिफायर का लोगो दिखाया गया है, उसके नीचे आपको दिखा रहा है कि यहाँ पे ये 42 वाट RMS की आउटपुट देता है। इसमें ब्लूटूथ 5.0 की ऑप्शन मौजूद है, ऑप्टिकल इनपुट की ऑप्शन मिलती है, फिर आपको कोएक्सियल केबल की ऑप्शन मिलती है। उसके बाद हम RCA केबल्स के साथ इसको कनेक्ट कर सकते हैं और हम एक्सटर्नल सबवूफर इसके साथ अटैच कर सकते हैं और हम इसको इनपुट जो पावर देते हैं वो 100 से लेकर 240 वोल्ट तक इनपुट पावर दे सकते हैं। इस बॉक्स को चारों तरफ से देख लें। साइड व्यू भी आपके सामने आ रहा है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये 1 साल की वारंटी में आपको मिलता है। ठीक है, और यहाँ पे देख रहे हैं कि ब्राउन और ब्लैक 2 कलर्स में अवेलेबल है, तो हमारे वाला ब्राउन कलर है। हम इस बॉक्स को खोल लेते हैं। मैंने ब्लेड लिया और यहाँ से इस बॉक्स को खोलना शुरू कर दिया। तो हम इस बॉक्स को खोल लेते हैं ब्लेड की मदद से, बहुत एहतियात से। हम ये देख रहे हैं कि इस बॉक्स के अंदर हमारे सामने ये स्पीकर्स मौजूद हैं। ये 2 यूनिट्स हमारे सामने हमें नज़र आ रहे हैं। ठीक है, ये सबसे पहले हम ये जो एक यूनिट है, जो इसका मेन यूनिट है, उसको बाहर निकाल लेते हैं। फिर ये दूसरा यूनिट हम बाहर निकाल लेते हैं। आप देख रहे हैं कि ये बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही अच्छी क्वालिटी में इन्होंने पैकिंग की हुई है और इसकी जो लुक है, फर्स्ट लुक, वो बहुत अच्छी है। हमारे सामने ये ऑप्टिकल केबल है, ये भी हमने बाहर निकाल ली है। इसके बाद हमें इस पैकेट के अंदर इसकी बुकलेट मिलती है और इसका वारंटी कार्ड मिलता है, तो हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। ये आपकी जो बुकलेट है ये मुख्तलिफ़ किस्म की लैंग्वेजेस में आपको मिल जाती है और आपको स्पीकर को यूज़ करने से पहले इसे लाजमी पढ़ना चाहिए। आप देख रहे हैं कि इस बुक के अंदर आपको मुख्तलिफ़ किस्म की इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं स्पीकर को यूज़ करने के लिए और आपको वारंटी कार्ड के अंदर 1 साल की वारंटी मिलती है। एडिफायर आपको 2 साल की इंटरनेशनल वारंटी देता है और 1 साल की लोकल वारंटी आपको मिल जाती है। अब ये हमारे पास रिमोट कंट्रोलर है। इस स्पीकर के साथ आपको वायरलेस रिमोट कंट्रोलर मिलता है। इस पैकेट के अंदर आपको मुख्तलिफ़ किस्म की केबल्स मिलती हैं, जिसमें RCA केबल और ऑक्स केबल, इसके अलावा एक स्पीकर से दूसरे स्पीकर को कनेक्ट करने के लिए जो केबल है वो भी मिलती है। तो इसको निकाल के हम साइड पर रख देते हैं। तो अब देखें हमारे बॉक्स में और कुछ भी नहीं है। अब हम आ जाते हैं अपने स्पीकर्स की तरफ और इन्हें खोलते हैं।
इसकी टेप्स को ओपन कर लेते हैं और इसे इस पैकेट में से बाहर निकाल लेते हैं। हमने इसके कवर्स को उतार के साइड पे रख लिया है और अब हम इसकी बैक केबल को खोलते हैं। आप देख सकते हैं कि आप इन स्पीकर्स की ग्रिल्स को भी उतार सकते हैं, तो मैं इनकी ग्रिल्स को उतार के साइड पे रख देता हूँ। अब हम इन स्पीकर्स की साउंड टेस्टिंग करेंगे।
जी, तो हमने एडिफायर 1280 की अनबॉक्सिंग की और फिर उसके बाद हमने उसकी साउंड को टेस्ट किया। हमने ये देखा कि स्पीकर की साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है और इस स्पीकर से आप साउंड को या ऑडियो को एडिट भी कर सकते हैं। इसके साथ आप एक्सटर्नल सबवूफर भी अटैच कर सकते हैं। और अब हम ये देखते हैं कि इसकी प्राइस क्या है। अभी जब हमने इसको परचेज़ किया है, जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो इसकी प्राइस 19,000 से लेके 21-22,000 के दरमियान है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो भी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपसे नई वीडियो में मिलूँगा, मैं इसका डिटेल रिव्यू भी बनाऊँगा इंशाल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।